हे गाइस, आई एम प्रिशा और आज मैंने आपको एक पिछली वीडियो बनाई थी कि मेरे पास एक पूप स्लाइम आई है। तो उस पूप स्लाइम से रिलेटेड मैंने एक और मेरे पास स्लाइम आई है। उसका नाम है रेड वेलवेट स्लाइम। आप सोच रहे हो ये कैसा नाम है एक स्लाइम का? हाँ जी, मैं सही कह रही हूँ, उसका नाम रेड वेलवेट स्लाइम है। ये देखिए, आखिरी से ये इतनी स्ट्रेची है कि ये स्ट्रेची होती रहती है, पर कभी कभार ऐसा होता है कि ये टूट जाती है। तो मैं आज आपको इसके आइडियाज़ देने वाली हूँ कुछ, पर उससे पहले मुझे आपसे एक बात करनी है, वो भी बहुत इम्पोर्टेंट है। आप में से कुछ लोग बिना लाइक करके चले जाते हो और सब्सक्राइब भी नहीं करते। तो मेरी ये रिक्वेस्ट है कि आप मेरा लाइक और सब्सक्राइब और शेयर करेगा प्लीज़। चलो अब हम वीडियो स्टार्ट करते हैं। वैसे आप पहले वीडियो लाइक सब्सक्राइब कर लो, फिर ही मैं वीडियो बनाऊंगी। कर लिया? चलो अब बनाते हैं। ये देखो, ये एक ना ये ऐसे है स्लाइम। ये ना छन्नी है, जिस दूध में यूज़ करते हैं लगाने के लिए कवर, तो ये वो वाला कवर है। हम पहले यहाँ पे से ना, मैं आपको दिखा देती हूँ एक बार कैमरा से। ये इस वाली जगह पे हम इसे यहाँ पे पहले हम अपनी स्लाइम में रखेंगे। ये देखिए, हम पहले स्लाइम रखेंगे, उसके ऊपर हम फिर ये रख देंगे और फिर हमें क्या करना है, इसे प्रेस करना है। देखिए ऐसे, मैं आपको जैसे ऐसे जिस जगह पे स्लाइम है उसी जगह पे करना, आपको दूसरी जगह पे नहीं करना, क्योंकि फिर आपका अच्छी स्लाइम नहीं बनेगी। ये देखिए जैसे मैं कर रही हूँ, एक सेकंड आपको इस ना ऐसे और फिर इसे ऐसे ऐसे करना है, पर आपको नीचे रख के करना है। मैं तो सिर्फ आपको दिखा रही थी कैसे करना है। और जहाँ पे भी है देखो, जैसे यहाँ पे स्लाइम है मेरी और मैं यहीं पे दबा रही हूँ, आपको यहीं पे दबाना है और अभी तक दबाते रहो क्योंकि अभी निकालना नहीं है। अब इसे आगे करो, ओके? आगे की तरफ से थोड़ा सा भी दबना चाहिए, तो बस आगे से ऐसे करो। ये है, इसे मैं ऐसे दोनों हाथों से, ओके? और फिर पीछे घुमाया, ओके? अभी तक आपको कुछ ऐसा प्रिंट आ गया, ओके? फिर हम इसे रब करते रहेंगे ऐसे। देखिए राउंड एंड राउंड, ये राउंड होगा और स्लाइम राउंड होगी इसके साथ ना। और फिर इसे बहुत देर तक दबाते रहना। दब गया। अब ये देखिए, आपको ये ऐसे है, अभी ऐसे ना स्ट्रेच हो गया, देखना। एक्सक्यूज मी 1 सेकेंड प्लीज। ये देखिए, एक सेकंड में से लगा लूं। ये देखिए स्ट्रेच हो रहा है बहुत ज़्यादा। तो मुझे आपको वन ही हैक बताना था। मैं आपको नेक्स्ट टाइम बहुत सारे हैक बताऊंगी, क्योंकि मुझे अभी कोई पार्टी में जाना है। सो बाय बाय।